भारत ने दुनिया भर को कोरोना की वैक्सीन मुफ्त में बांटी और तब भी कई देशों ने हमारी वैक्सीन की क्वालिटी पर सवाल उठाए। और अभी भारत की एक दवा कंपनी द्वारा बनाए गए सर्दी खांसी के कफ सिरप पीने से पश्चिमी अफ्रीकी देश गाम्बिया में 66 बच्चों की मौत की खबर है। विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी WHO ने यह दावा करने के साथ ही इन सिरप का इस्तेमाल नहीं करने की चेतावनी जारी की है। इधर दिल्ली में केंद्रीय औषधि मानक नियंत्रण संगठन ने मामले की जांच के आदेश दिए हैं। WHO के अलर्ट के अनुसार 4 कप सिरप में प्रोमेथाजिन ओरल सॉल्यूशन, कोफैक्स मालिन बेबी कप सिरप, मैको बेबी कप सिरप और मैग्रिप एन कोल्ड कप सिरप शामिल है।